ਇਹ ਸੈਮਸੰਗ ਦਾ फ़ोन है जी। देख सकते हो इसकी जी आवाज़ है वो बिल्कुल ही बंद हो चुकी है। मतलब जो कॉल लाने फिर तो आँदी है, रिंगटोन की भी आँदी है, बट जो मतलब साउंड आ जिदा म्यूजिक चला के देखते आप जी म्यूजिक की आवाज़ आ बिल्कुल भी नहीं आ रही, जब कि जो वॉल्यूम है फुल किया होया ना। तो इस तो बिना कोई भी मतलब किते भी नहीं जी आवाज़ नहीं आ रही। जिदा यूट्यूब खोल के देख लो, आ देखो यूट्यूब के उपर आप वीडियो प्ले की तो इत्थे भी कोई आवाज़ नहीं आ रही। ठीक है, ये लिए आपने करना की है जी, जेकर तुहानूं इदां दी प्रॉब्लम आउंदी है तो तुसीं सैटिंग च जाना। सैटिंग दे विच तुसीं की करना जी, सब तो नीचे आके सब तो नीचे आके जो सॉफ्टवेयर अपडेट आ इहदे क्लिक कर देना। साडा जो सॉफ्टवेयर वो अपडेट हो रहा है जी, आ देख सकते तुसीं। ते उन्ना चिर जिन्ना चिर जो सॉफ्टवेयर अपडेट होंदा, जेकर तुसीं साडे चैनल ते नवे आए हो तो चैनल नूं जी जरूर सबसक्राइब कर लो तो बैल आइकन जरूर दबा लिओ, ताकि तुहानूं इदां दियां नॉलेजेबल वीडियो तुहाडियां मिलदियां रहन। तुहाडे फोन 'च इतनी दिक्कत आउंदी है तो तुसीं इदां करके जिहड़ी उहदी आवाज़ आ वो वापस लिया सकते हो। हाँ जी, आप देख रहे हाँ जो अपडेट हो रहा ना, चलो वीडियो पॉज कर लें। आप जो सॉफ्टवेयर अपडेट हो चुका, हम आप इंस्टॉल करांगे जी। इंस्टॉल हो रहा देख सकते। इदा जी थोड़ी मतलब आवाज़ जेकर थोड़े फोन की बंद हो जाए तो इदा करके तुसीं जिहड़ा आवाज़ है वो वापस लिया सकते हो। हम देखिए तुसीं फोन अपडेट हो रहा, तो जल्दी जल्दी वीडियो को शेयर भी कर दिओ जी, ताकि होर लोगों तक यह जानकारी है जी पहुँच सके। तो बहुत अजकल दिक्कत है, अजकल सैमसंग के फोन के दिक्कत बहुत ज़्यादा आ रही है। ये सैमसंग गैलेक्सी A10s फोन इंस्टॉल हो रहा है जी सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होंगे ही हम दिखावांगे कितना कम करना। थोड़ी होर इतनी पर वीडियो लेके आते रहेंगे जी। अपडेट हो रहा है, हाँ जी हम तुम देख सकते हो। स्टार्टिंग एंड्रॉयड साउंड चेक करके थानू दिखावांगे। थोड़ा फोन